मैं आदरणीय मुख्यमंत्री जी का बहुत आभार करती हूँ। बहुत व्यस्त होने के बावजूद वो पिछले 3-4 दिनों से बहुत सारी मीटिंगों में व्यस्त है, लेकिन जब उनको ये खबर लगी कि पालन तैयार है तो उन्होंने निर्णय किया कि वो जनता को तुरंत उसको समर्पित करेंगे। और आज हमारे लिए बहुत ही खुशी का दिन है। काफी समय से इंतजार कर रहे हैं मैं और आज पालन को समर्पित हुआ है जनता को। जनता ने मेरा साथ दिया, मैं उनका आभार व्यक्त करती हूँ। हम देर आए पर दुरुस्त आए, थोड़ा सा समय लगा। मैं सभी का आभार व्यक्त करती हूँ जिन्होंने मेरे साथ खड़े रहकर ये तय करवा दिया था कि अच्छी चीज बनेगी, सॉलिड चीज बनेगी, टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए एक बढ़िया पुल बनाए।